नमस्कार साथियों, स्वागत करता हूँ मैं यूट्यूब चैनल निशा कंप्यूटर में। तो ये एक डेल का लैपटॉप है, इंस्पायरन 15 i5 है। शायद से सेकेंड जनरेशन होगा। ठीक है, सिर्फ इतना ही लिखा है, इंस्पायरन डेल का है। चलिए मैं चेक करके दिखाऊंगा। अभी जिसे पीछे फोल्ड करेंगे तो वहाँ पे कि मॉडल नंबर होगा। फिलहाल प्रॉब्लम देख लीजिए। देखिए ऑन हो रहा है, ठीक है, बट डिस्प्ले नहीं आ रहा। कीबोर्ड पे भी बिल्कुल नहीं आ रहे हैं। तो पावर आ रहा है लेकिन डिस्प्ले नहीं आ रहा। तो चलिए स्टेप बाय स्टेप इसे देखेंगे क्या इशू है। फ़िलहाल मैं इसे बंद कर रहा हूँ, यहाँ से डिस्कनेक्ट कर दूँगा। सबसे पहले इसे बैक साइड से खोलेंगे, ठीक है। ठीक है, अभी प्रॉपर दिखेगा। ओके, एंड इसे रैम को पहले खोलेंगे। तो इसका स्क्रूड्राइवर कहाँ गया? ठीक है, रैम तो फ़िलहाल सही है। तो इसे एक बार ऐसे ही चेक करेंगे। तो डिस्प्ले नहीं आ रहा है अभी भी, ठीक है। कस्टमर का कहना था कि भाई 2 3 4 5, ठीक है। 5 टाइम एरर है इसमें, और 5 टाइम एरर का सोल्यूशन मैं बताता हूँ आपको। ये देखिए डिस्प्ले आ गया, ठीक है। ये देखिए, मैं आपको दिखा दूँ, डिस्प्ले देखिए आया। हमने फ़िलहाल तो कुछ नहीं किया, सिर्फ रैम साफ़ करके डाल दिया। और ये 5 टाइम एरर का सोल्यूशन है, मतलब F1 टू कंटिन्यू और F2 इंटर सेटअप। तो F1 में जैसे दबाता हूँ, तो चलो यहाँ तक तो हम लोग पहुँच गए। इसका मतलब F1 तक हमारा डिस्प्ले आ चुका है फ़िलहाल। और ये जो 5 टाइम बीप साउंड है वो आ रहा है, इसका भी सॉल्यूशन निकालेंगे, ठीक है। ठीक है, डेल लैपटॉप में 5 टाइम बीप एरर का सॉल्यूशन क्या होता है आज की वीडियो में वो भी बताता हूँ मैं। सबसे पहले तो इसे मुझे पूरा खोलना पड़ेगा, ठीक है, पूरा ओपन करना होगा, उसके बाद ही मैं बता पाऊँगा आपको। ये तो काफ़ी आसान निकला, मतलब 4 साढ़े 4 5 मिनट में वीडियो कंप्लीट हो गया हमारा। लेकिन फिर भी इतने में मज़ा नहीं आएगा, क्योंकि 5 टाइम बीप साउंड आ रहा है तो प्रॉब्लम आएगा ही आएगा फिर से। तो 5 टाइम बीप साउंड का
सॉल्यूशन मैं आपको तुरंत बता देता हूँ। आई थिंक से चालू तो है, टच वगैरह काम नहीं कर रहा शायद इसका। चलिए मैं इसे शट डाउन कर लेता हूँ। ठीक है, तो इसे मैं पूरा बंद कर रहा हूँ, शट डाउन कर दे रहा हूँ। तो अब हम इसे यहाँ से एक बार खोलने की देखेंगे, ये खुलेगा। पहले तो स्क्रू वगैरह पीछे देख लेंगे। फिलहाल तो है बैक साइड पे एक स्क्रू है, इसे खोल देंगे। ये सब खोलते समय आपको जितने भी स्क्रू दिखे हैं सभी को खोलना होगा। ठीक है, सारे स्क्रू खोलने होंगे। ठीक है, तो ये सभी मैंने निकाल दिए इसके स्क्रू को। इसका डीवीडी रोम अभी भी इसी में है। ठीक है, चलो ठीक है, रहने तो बाद में देखेंगे। उसके बाद इसके कीबोर्ड को खोलेंगे, ध्यान से खोलना होगा। ठीक है, खोलते समय ध्यान रखिएगा कुछ डैमेज ना हो। बहुत ही सावधानी से खोला जाता है कीबोर्ड वगैरह। ठीक है, यहाँ पे भी कुछ स्क्रू है, इनको भी खोलेंगे ध्यान से। 1 2 3 4। ठीक है, कहना है हम खोल लेंगे। ठीक है, अब इसे हम धीरे धीरे पूरा खोल देंगे। चलो भाई, यहाँ पे ऑन ऑफ है, इसे निकालना होगा। कहाँ घुसा है? तो इस बोर्ड को भी पूरा निकालना पड़ेगा, बड़ा मगजमारी है। ठीक है, इसे यहाँ से हो गया और ये यहाँ से हो जाएगा। यहाँ पे स्क्रू है तो इसे भी खोलेंगे। वीडियो थोड़ा सा बड़ा बन सकता है लेकिन ठीक है। ये इसका फैन है, ये खोलना पड़ेगा। उसके बाद
और कहाँ का स्क्रू है, इसके इसे भी खोलना होगा। इससे ऐसे भी निकल सकता है, ज़रूरी नहीं है। ठीक है, बाद है, कोई बात नहीं। यहाँ से लॉक है, इसे पूरा खोलेंगे और इससे घुमा देंगे यहीं पर। तो ये रहा इसका, नहीं दिख रहा है, ये रहा इसका 5 टाइम एरर सॉल्यूशन, मतलब कि इसका सीमोस। ठीक है, कैसे तो अभी दिखाता हूँ। डेल में चाहे सिस्टम हो, लैपटॉप हो, चाहे जो भी हो, अगर इसका 5 टाइम एरर्स आ रहा है तो इसका मतलब है मल्टीमीटर को DC20 पे रखिए। ठीक है, और इसे चेक करिए, क्या बात है, 3 वोल्ट तो आ रहा है। ठीक है, इसके बावजूद हम इसे चेंज करेंगे, भले 3 वोल्ट आ रहा है। ठीक है, तो इसे मैं कट कर ले रहा हूँ। और यहाँ पे एक हम नया सेल डाल देंगे। ठीक है, और इसे फिर से जैसे हमने निकाला था वैसे ही लगा देंगे। सावधानी से निकालिएगा, लगाइएगा। ठीक है, यहाँ पे थोड़ा मुझे सेटिंग करना होगा, गड़बड़ हुआ। ठीक है, इस स्क्रू को यहाँ लगा देंगे। ठीक है, यह प्रॉपर बैठ जाएगा इस तरीके से। और हमें फिर से देखना होगा इसका एरर हटा कि नहीं हटा, क्योंकि अगर बीप साउंड आ रहा है, 5 टाइम एरर आ रहा है, तो इसका मतलब है कि इसका सीमोस ख़राब है। ठीक है, यहाँ पे लगा दे रहा हूँ मैं। और फ़िलहाल के लिए मैं कीबोर्ड लूँगा, एक USB कीबोर्ड। देखेंगे इसका प्रॉब्लम हटा या नहीं हटा।
चलिए मैं इसे ऑन कर रहा हूँ। ठीक है, इसका ऑन ऑफ यहाँ से था। मल्टीमीटर को बजर मोड पे रख देंगे। ठीक है, अभी डिस्प्ले तो नहीं आया, फिर से दिख रहा। तो इसे मैं फिर से बंद करूँगा, क्योंकि इसके डिस्प्ले तो आना पड़ेगा। उसके बाद वही तभी तो हमारा कंफर्म हो जाएगा कि भाई प्रॉब्लम क्या था, मतलब जो प्रॉब्लम था उसका सोल्यूशन हुआ या नहीं। 5 टाइम एरर सोल्यूशन। डिस्प्ले आना ज़रूरी है। देखिए डिस्प्ले आया, 1 टाइम भी एरर नहीं आया। ठीक है, बीप साउंड वगैरह कुछ नहीं आया। बीप साउंड वगैरह कुछ भी नहीं आया। ठीक है, अभी इस बार F1 दबाने के लिए बोल रहा है तो मैं F1 दबाऊंगा यहाँ पे। एरर सोल्यूशन बोल रहा है। ठीक है, बीप साउंड तो नहीं आया, लेकिन स्टॉप हो गया। चेक डेट एंड टाइम सेटिंग पे, मतलब ये डेट और टाइम सेटिंग करने के लिए बोल रहा है। फ़िलहाल मैं इसे बंद कर रहा हूँ फिर से। ओके, और अब पूरा अच्छे से हम चेक ऑन करेंगे इसे बंद करके। ठीक है, तो इसके कीबोर्ड पे भी देखिए मैंने डिसकनेक्ट था उसे भी कनेक्ट कर दिया। और अब इसे एक बार ऑन करेंगे और चेक करेंगे कि प्रॉब्लम का हमारा शॉर्ट आउट हुआ है या नहीं, और वीडियो को फाइनल क्लोज़ करेंगे। इसे मैं ऑन कर रहा हूँ। ठीक है, देखिए इसमें F1 दबाने के लिए बोल रहा है तो मैंने F1 दबाया। देखिए एरर इसका जा चुका है। ठीक है, जो बीप साउंड आ रहा था वो इसका जा चुका है, मतलब सीमॉस भले इसमें लगा था लेकिन वो इसका ख़राब था। और हम अब इसके डेट टाइम को सेट कर देंगे और ये ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। ठीक है, अब हमें सिर्फ एक 1 टाइम सिर्फ डेट टाइम इसका सेट करना होगा। उसके बाद ये बीप साउंड तो उसका जा चुका है, फिर डेट टाइम जो रहेगा प्रॉपर चलेगा। तो उम्मीद है इस छोटी सी वीडियो में आपको सब कुछ समझ में आ गया, इसका 5 टाइम एरर सॉल्यूशन, नो डिस्प्ले वगैरह जो भी था। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा, और मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक ले जय हिंद, वंदे मातरम।